नमस्ते मित्रों, ये है लिंग मुद्रा। ध्यान से इसे देखिए। इसमें दोनों हाथों की अंगुलियों को आपस में फंसाकर बाएं हाथ का अंगूठा खड़ा किया गया है और दाहिने हाथ का जो अंगूठा है वो बाएं हाथ को ऐसे चारों तरफ से घेरे हुए है, लपेटे हुए हैं। इस मुद्रा का सबसे ज़्यादा फ़ायदा होता है जब शरीर में सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार और आपका साइनस, लकवा, निम्न रक्तचाप जब होता है तो उन परेशानियों में इस मुद्रा का सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। जैसा कि आपको पता है कि इस मुद्रा को मिनिमम 50 मिनट करिए और देखिए ये इससे आपके अंदर के शरीर में गर्मी बढ़ती है। जब गर्मी बढ़ेगी तो कफ से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो दूर होंगी। इसमें नाक बहना बंद हो जाएगा और अगर बंद नाक है तो खुल जाएगी। जो जलनेती नहीं कर सकते हैं वह यह करें और जो जलनेती करना जानते हैं उनके लिए जलनेती का भी जलनेती अच्छा है। और जिन्हें नहीं पता है उनके लिए मैं एक वीडियो बना दूंगा। इस वीडियो से संबंधित अगर कोई सवाल है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।